दोस्तों आपका फिर से एक बार स्वागत है इस चैनल में जिसका नाम है होम डॉक्टर घरचा वैद्य और मैं हूँ साहिल पराड़कर। और आज हम लेके आए सर्दी जुकाम के उपाय। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला उपाय ऐसा है कि खाना खाने के बाद सोने के 1 घंटे पहले 1.5 गिलास ताज़ा पानी पियो और उसके बाद सोने से 10 मिनट पहले 100 ग्राम गुड़ लो, गुड़ का टुकड़ा लो और उसे खाओ। और दोस्तों ये ध्यान रखना उसके बाद बिल्कुल भी पानी ना वगैरह कुछ भी नहीं खाना है। और डायरेक्ट सुबह आप नोटिस कर पाओगे कि आपके सर्दी जुकाम में थोड़ा सा कुछ बदलाव आने लगा है। और दोस्तों अगला उपाय ऐसा है कि सर्दी ना होने पर तो दोस्तों क्या करें, हर रोज़ सुबह 7 और 8 तुलसी का पान खाओ और उस दिन 2 दाने काली मिर्च खाओ। अगर आप ये हर रोज़ करते रहोगे तो आपको सर्दी कभी भी नहीं होगी। तो दोस्तों अगला उपाय ऐसा है कि तो दोस्तों कुछ बंदे रहते हैं कि जिनको हम रोज़ देखते हैं कि यार इसको हमेशा सर्दी जुकाम होता ही रहता है। तो उन बंदों के लिए मैं आज एक उपाय लेके आया हूँ और आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। हाँ तो दोस्तों उपाय ऐसा है कि जब आपको लगे कि ये उपाय करें तो रात के खाने में एकदम हल्का फुल्का खाना खाओ, ना ऑयली ना मसालेदार। और दोस्तों उसके पहले ध्यान रखो उसके 3 दिन पहले या 2 दिन पहले आपको तीखा मसालेदार और हैवी बोले तो फ्राइड फूड खाना मना है दोस्तों, वो मत खाओ। तो दोस्तों क्या करें, रात को गेहूं का आटा लो और उसमें गुड़ का टुकड़ा डालो और उसमें घी डालो और उसका एक गोला करो और उसको पराठे टाइप करो और उसको तवे में दोनों बाजू से अच्छे से गरम करो, कुरकुरित करो, क्रिस्पी करो और उसको ताज़ा गरम खा लो। उससे क्या होगा दोस्तों, आपकी सर्दी जो है जुकाम जो आपका रोज़ होता रहेगा वो बंद हो जाएगा। और दोस्तों अगला उपाय हम लेके आए कफ। दोस्तों कफ बोले तो बहुत चीज़ें से होता है, जैसे कि गरम कोई पेय पीने से, आइसक्रीम वगैरह खाने की बहुत लोगों को शौक रहता है, तो उससे हमें हमारे छाती में कफ होता है। और दोस्तों उससे क्या होता है, जब हम वो खोखला आता है वगैरह तो छाती से घर ऐसी आवाज़ आने लगती है। तो दोस्तों क्या करें, तो दोस्तों जिंजर लो, आला लो और उसको अदरक लो और उसका थोड़ा सा इतने शेप का आकार दांत के नीचे रखो और उसको चबाते रहो। उससे क्या होगा, थोड़ी देर में आपको कफ ना मिलने का संभावना होती रहेगी। तो दोस्तों दूसरा उपाय ऐसा है कि जेस्टेमद लो। जेस्टेमद आपको कोई भी दुकान में अवेलेबल मिल सकता है। जेस्टेमद लो और आंवला लो और अदरक लो और ये तीनों की पेस्ट करो और वो दिन में 2 बार खाइए, जिससे कि आपका जो कफ है ना उसको बाहर निकालने को मदद होगी और उससे आपका जो कफ है वो कायम स्वरूप ही निकल जाएगा दोस्तों। तो ये थे 2 उपाय और पहले सर्दी के थे और 3 उपाय। अगर आपको उसका गुण नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में लिख लीजिएगा कि आपका उपाय उसका गुण नहीं आया। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ठोके, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू वाली बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि जो हम अपडेट्स लाएंगे वो सबसे पहले पहुँचे आपके पास। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय।